जदि आपणको छुआर बेसी थंडार समस्या रोचे कफर समस्या रोचे ताहले आपण देखिपे यहाँ हूँ गंगशिउली पत्र माने धोईकी सुखी सब आप देखिपे गंगशिउली पत्र को आपण बाटी दिंतु तार रस अध चामच नहीं जातु आउ से अध चामच आप महू मिसई पारे मिसिकी आपन शिशु कि पिला दिंतु देखिए से कफ थंडा जातीय समस्या रही न था आदि से कुर्मी समस्या होता है सहीटा ठीक होता है आदि आपण पाखे गंगशिउली पत्र पाखे मिलूनी ताहले आपण एमती कौ जगार बेसी नहीं आसतु तापर सुखेकी गुंड करके रखी दिंतु तापर जितेबाला आपण पिलार थंडा काश समस्या रोचे से आपण पानी फुटेकी से पानीटा पिला पीया दिंतु देखिए बहुत ही आराम मिलता है और बहुत जल्दी थंडा काश कफ समस्या ठीक होता है।